सो हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो आप सभी। मैं भी बहुत अच्छा हूँ। तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एक्वेटिक गेमिंग, और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और प्यारा सा एक कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं तो एक बार बोलना भूल ही गया था। तो हम लोग करने वाले हैं शॉर्ट गन चैलेंज। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग क्लैश स्क्वाड मोड में करना चाहते हैं। जल्दी से आ जा, तब बुया करना होगा। तो हम लोग चीटिंग ले लेते हैं। थोड़ा देर रुक जाइए, क्योंकि यहाँ पर नेट से नहीं है। मैं नहीं तो मैं मर ही जाऊंगा। कोई कोई होता है ना, नेट से ही नहीं होता है तो मर जाता है। तो मेरा वही हाल है, डूब जाते हैं मतलब। तो मुझे हिल करना पड़ेगा। तो इस घर पे बंदे हैं। पट्टा से First blood. किल कंफर्म्ड। 200 रुपया। कहाँ है एनिमी? घर के अंदर होगा शायद। तो चलिए, तो हमको 2 गोली वाला शॉटगन लेना है। तो हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा किल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर होता तो जोन से खा जाएगा। तो हम लोग का अभी विक्ट्री हो गया है। दो शॉटगन मिल जा, शॉटगन मिल जा, शॉटगन। तो चलिए गाइस, जब शॉटगन मिल जाएगा तब अभी हम लोग स्टॉप कर देते हैं। जब शॉटगन मिल जाएगा तब हम आएंगे। आप भी बोर हो जाएंगे तो हम गेम प्ले आपको दिखा देते हैं। इसके बाद तो शॉटगन मिलना ही है। तो मेरा युफू बोल रहा है कि यहाँ पर है। बंदी का काम तमाम। तो इसके बाद हम लोग को मिलेगा शॉटगन। तो हम लोग को अभी शॉटगन मिल चुका है और ग्लू वाल 1। तो चलिए, बहुत सही। तो ये हम निकाल लेते हैं, क्योंकि हम लोग सिर्फ शॉटगन चैलेंज कर रहे हैं। तो इसमें ला लेते हैं। तो हम लोग को जाना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग शॉटगन चैलेंज कर रहे हैं। इधर ही होगा कहीं। धतरे क्या ही घुस गया। तो हम साइड में है।
तो चलिए बंदे का काम तमाम कर देते हैं हम लोग। तो सिर्फ मैं ही बचा हूँ, मैं ही बंदे का काम तमाम कर सकता हूँ। डबल किल। कहाँ है बंदा? तो यहाँ पर हम लोग बैठ जाते हैं। तो वो टकरा दिया था उसने मुझे। ट्रिपल किल। पट्टा से। तो ये क्या घुस गया? इस बार हम लोग बुइया लेके ही रहेंगे गाइस। तो बुइया करने के लिए हम लोग तैयार है। ऐसा ही 2 शॉटगन मिली है। तो ये है ओनली शॉटगन चैलेंज, 2 गोली वाला। मतलब ये मैं अंडा बोलता हूँ उसको, ग्लूअल को अंडा बोलता हूँ हम। और पता है ये अमित भाई का फेवरेट जगह है। तो हम लोग जाते हैं। तो हम लोग का विशाल जी खड़ा है, यहाँ पे फायरिंग चल रही है। तो बहुत शानदार तरीके से हम लोग ने बुइया कर लिया है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और सब्सक्राइब कर भी देना लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। तो अगली वीडियो के लिए आपको देना पड़ेगा इसमें सिर्फ ओनली 10 लाइक। 10 लाइक अगली वीडियो में इस पार्ट 2 आएगा इसका। 10 लाइक, ओनली 10 लाइक दे देना भाई। भाई आप लोग लाइक नहीं करते हो तो 10 लाइक दे देना भाई। तो तब तक के लिए बाय बाय। 20